हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। और अभी अभी एसएससी के द्वारा एक नोटिस आया है जो कि एसएससी सीएचएसएल 2020 की टाइपिंग से रिलेटेड है। यानी कि आपको जो स्किल टेस्ट आपका लगेगा उससे रिलेटेड आपका नोटिस है। तो इसमें हम देखेंगे कि कौन कौन सी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। पहला जो इन्फॉर्मेशन दे रखी है वो जो है सीएचएसएल 2020 की जो टाइपिंग है यानी कि स्किल टेस्ट है, वो जो कंडक्ट करवाया जाएगा वो करवाया जाएगा 1/7/2022 से। यानी कि 1/7/2022 से टाइपिंग आपकी स्टार्ट हो जाएगी। और अगर इसके मैं बात करूं तो यहाँ पर अगर इंग्लिश में अगर आप टाइपिंग करेंगे तो इंग्लिश में जो मास्टर टेक्स्ट पैसेज है वो कितने का आएगा, 1750 की डिप्रेशन का आएगा। और हिंदी में जो डिस्प्ले होगा स्क्रीन पर वो होगा 1500 वर्ड्स का। अब यहाँ पर एक देखो, इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर मैं बात करूँ तो जब आप कंप्यूटर में वहाँ पर टाइपिंग स्टार्ट करोगे तो टाइपिंग में आपको 1750 वर्ड कंप्लीट होने के बाद में उसके बाद में आपका जो कीबोर्ड है वो काम करना बंद कर देगा। यानी कि 1750 के बाद में 1751वां वर्ड भी आप वहाँ पर टाइप नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पर इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि कोई भी जो है वो बीच में आप या तो कोई भी लाइन स्कीप ना करें, या किसी भी लाइन में अगर आपने कोई डबल वर्ड लिख दिए हैं तो वहाँ पर आपका जैसे ही एक दो वर्ड शेष रह गए हैं तो वो रह गए हैं, क्योंकि वहाँ उसके बाद में आपका जो है वो कीबोर्ड काम करना बंद कर देगा। अभी आगे देख लेते हैं कि किस तरीके से हैं। और बैक स्पेस की का यहाँ पर देखो दे रखा है। अब अगर मैं इसकी बात करूँ तो कॉम्बिनेशन ऑफ अल्फा न्यूमेरिकल कीज फॉलोड बाय स्पेस इज टर्म्ड एज वन वर्ड, एक वर्ड में काउंट होगा। फिर इसके बाद में देखो यहाँ ये दे रखा है, इन केस कैंडिडेट्स टाइप एडिशनल वर्ड्स या रॉन्ग वर्ड्स। यानी कि अगर आप कोई भी, जैसे आपने टाइप करना था वर्ड WRD, आपने वर्ड्स लिख दिया तो ये एक जो है वो काउंट ज़्यादा हो गया, एक काउंट ज़्यादा हो गया तो यहाँ पर जो है वो एक की शेष रह जाएगी। और अगर आपने कोई भी रॉन्ग वर्ड टाइप कर दिया है तो देयर बाई executing the allowed number of words before completing the master text, then they may allow arrow keys, backspace key to correct wrongly typed word or remove additional type words before proceeding to complete the master text। इसका मतलब ये है कि जैसे मान लो आपने यहाँ तक कंप्लीट किया, जैसे ये पूरा पैसेज दे रखा था और आपने यहाँ कंप्लीट द मास्टर तक पहुंचे और मास्टर के बाद में आपका जो है वो कीबोर्ड काम करना बंद कर दिया, तो ये टेक्स्ट जो है वो शेष रह गया, इसको आपको टाइप करना है। तो आपने या तो कहीं पर क्या हुआ कि कोई जो वर्ड था उसको एक्स्ट्रा टाइप कर दिया। तो अब आप यहाँ से जैसे मान लो कि घर पर जो कंप्यूटर काम में लेते हैं उसमें जैसे माउस की कर्सर की से यहाँ पर जैसे ब्लिंक कर रहा है एरो, तो आप सीधा यहाँ चले जा सकते हो, यहाँ क्लिक करोगे तो एरो चला जाएगा। लेकिन आपका वहाँ पर माउस काम नहीं करेगा, वो केवल और केवल आपका स्क्रोलिंग जो मास्टर टेक्स्ट दे रखा होगा इसको ऊपर नीचे करने में किया जाएगा। अब इसमें क्या करोगे आप, जैसे यहाँ पर हो तो आप उससे केवल और केवल एरो की और बैक स्पेस की का प्रयोग करके यहाँ पर पहुँच करके इस वर्ड को आप डिलीट कर सकते हैं और उसके बाद में आप यहाँ आकर के वापस इससे टाइप कर सकते हैं। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखना थोड़ा सा कि आप कोई बीच में जो लाइन दे रखी है वो लाइन आपकी स्किप ना हो जाए और आपने कोई एक्स्ट्रा वर्ड इसमें नहीं लिखना है। तो ये मेन तो यही दो ही चीज़ थी आपकी, और 1750 और 1500 कीवर्ड वाली, और 1 तारीख से आपका स्किल टेस्ट है वो स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो इन्फॉर्मेशन दे रखी थी यही इन्फॉर्मेशन इसमें जो है वो मेन इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में जो इन्फॉर्मेशन है वो तो सारी आपको यहाँ दे रखी है, जो वहाँ नोटिस में आपको सारा कुछ बता दिया जाएगा। जैसे यहाँ दे रखा है कि जो टाइप टेक्स्ट है विल नॉट बी टेकन आफ्टर द स्किल टेस्ट, यानी प्रिंट आउट आपको नहीं दिया जाएगा। कैंडिडेट फॉर इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट आर एडवाइज टू चूज इंग्लिश यूएस जो कीबोर्ड है ऑप्शन को चूज करना है। ऐसे हिंदी वाले उनके यहाँ पर हिंदी में दे रखा है। और एक वीडियो दे रखा है डेमो का जो एसएससी की वेबसाइट पर जो कैंडिडेट कॉर्नर है वहाँ पर दे रखा है, वो आप जाकर के देखोगे तो भी उससे कोई फ़ायदा नहीं है। उसमें नॉर्मल आपका दे रखा है कि यही जो इंस्ट्रक्शन है वही फॉलो करने हैं आपको। ठीक है, तो ये सारी इसमें आज के वीडियो में डिटेल थी। और अगर मैं आपकी इससे आगे बात करूं, अगर आपके यूआर कैटेगरी से, ये यूआर कैटेगरी से अगर मैं बात करूं तो यूआर कैटेगरी से अगर आपके 220 और 220 से ऊपर नंबर बन रहे हैं, और अगर आपका ओबीसी कैटेगरी है तो ओबीसी कैटेगरी में अगर आपके 218 या 218 से ऊपर या 217 जिसके भी नंबर बन रहे हैं। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की अगर मैं बात करूं तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आपके 210
209, 210 इससे ऊपर अगर आपके बन रहे हैं। और उसके बाद अगर मैं बात करूं एससी कैटेगरी की, तो एससी कैटेगरी में 190 से ऊपर, और एसटी कैटेगरी में 183 या 183 से ऊपर जिसके नंबर बन रहे हैं, तो उनके बहुत ही अच्छे चांस है कि वो जो होगा उनका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। तो आप अगर टाइपिंग में थोड़ा सा जैसे टाइप नहीं कर पा रहे हैं, या अगर आपकी स्पीड जो है वो 25 या 27 यहाँ तक आकर के अटक रही है, तो आप थोड़ी सी इसमें प्रैक्टिस को आप बेहतर करिए, ताकि आपकी टाइपिंग की स्पीड जो है वो लगभग 35 वर्ड पर मिनट की है। तो आप अगर यहाँ पर लगभग 40 या 40 के आसपास स्पीड होगी, तो आप वहाँ पर 35 की है जो वो आसानी से कर पाओगे, और उसमें कोई भी गलती नहीं होगी, उस गलती को भी सुधार पाओगे। तो यही इन्फॉर्मेशन थी। अगर इनसे ऊपर नंबर बन रहे हैं तो आपका डेफिनेटली लगभग 100% चांस है कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और अगर इनसे नीचे नंबर बन रहे हैं तो मैं तो आपको यही सजेशन करूंगा कि आप जैसे, और अगर आपके आगे एग्ज़ाम आ रहे हैं, जैसे अभी CHSL का एग्ज़ाम चल रहा है, उसके ऊपर थोड़ा फोकस करिए। फिर MTS या हवलदार का एग्ज़ाम है, या फिर जैसे आगे CPU के एग्ज़ाम आएंगे, या NTPC के लेवल 2, 3, 5 के एग्ज़ाम है, उन पर आप फोकस करिए। और आप अगर टाइपिंग करना चाह रहे हैं तो ये आपके आगे भी काम आएगी, तो ये भी आप कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही था, और मिलेंगे आगे इसी तरीके की वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।